So now let us look at different operations that we can do on the radicals. ठीक है, next topic क्या है? Operations. Operations का मतलब है plus, minus, multiplication, division and how we can raise one number to the power other number. Okay? So मान लीजिए if you want to add two radicals. Okay? So first let us look at addition and subtraction. Addition and subtraction. For example, root 2 is a radical and cube root of 2 is another radical. If you want to add these two, so one radical is of order 2, the other radical is of order 3. Agar ek radical order 2 ka hai, dusra radical order 3 ka hai. These two cannot be simplified further. ये दोनों को ये जो expression है, addition वाला जो expression है, इसको आप further simplify नहीं कर सकते हैं, ठीक है? If you get to this stage, you cannot do further simplification. You cannot do further simplification. Okay? So root 2 plus cube root of 2. If two radicals are of different order, you cannot do any simplification. Agar isko karna hai, iske approximate value put karke, isko approximate value put karke, is expression ka aap approximate value nikal sakte hain. You cannot find the exact value in decimal form. Iska exact value, main ye nahi bol raha ki iska exact value nahi hoga. This expression will have some exact value which is a real number. This expression will have some exact value which is a real number, but you cannot express it as another radical. ये दोनों का sum को आप square root of or cube root of something जैसा आप express नहीं कर सकते. Okay? So if you are looking at exact simplifications, you cannot go further at this point. Okay? If you have two radicals of different order, there is no question of addition or subtraction. Subtraction bhi aap nahi kar sakte. Okay. Next dekhe. If you have two radicals of same order, if you have two radicals of same order, but the numbers inside these two are different, then also you cannot do anything. Agar ye dono numbers different hai, tab bhi aap jyada kuch nahi kar payega unless these two numbers are compatible. Wo compatible ka matlab hai, main agle example mein dikhaunga. So here 3 and 4 are not compatible with each other. That's why you cannot add or subtract these two radicals even if they are of same order. दोनों सेम ऑर्डर है बट आप इसको फर्दर सिंप्लीफाई नहीं कर सकते. अब कौन सा रेडिकल्स आप एड सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, ध्यान दे दीजिए. जो रेडिकल्स हम एड और सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं उसको हम बोलते हैं सिमिलर सेट्स. ओनली सिमिलर सेट्स कैन बी एडेड और सब्ट्रैक्टेड. अब सिमिलर सर्ट्स का मतलब क्या है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सिमिलर सर्ट्स? ओके, सो देखिए, फॉर एग्जाम्पल रूट टू इज ए सर्ट, इसको आप एक और रूट टू एड करना है. सो रूट टू एंड रूट टू आर सिमिलर सर्ट्स. ये दोनों को एड करने के बाद आपको आएगा दिस इज वन रूट टू, दिस इज वन रूट टू. ओके, सो ये रूट टू मैं कॉमन ले लेता हूं दोनों में. सो रूट टू का मतलब है रूट टू इंटू वन, क्योंकि सारा रियल नंबर्स का व्हाट इज द मल्टीप्लीकेटिव आइडेंटिटी? वन. कोई भी रियल नंबर को वन से मल्टीप्लाई किया तो आपको सेम रियल नंबर आएगा. सो
So root 2 is same as root 2 into 1. Root 2 is same as root 2 into 1. So root 2, अगर कॉमन लिया तो रूट टू में, सो so, वन बचेगा, यहां भी वन बचेगा, दैट इज टू रूट टू. समझ में आ रहे? सो रूट टू प्लस रूट टू इज इक्वल टू टू रूट टू. सो कोई भी आप एक इरेशनल नंबर और रेडिकल लिया तो, फॉर एग्जाम्पल क्यूब रूट ऑफ थ्री. एक और रैशनल नंबर ले लीजिए, टू टाइम्स क्यूब रूट ऑफ थ्री, फोर टाइम्स क्यूब रूट ऑफ थ्री, फाइव टाइम्स क्यूब रूट ऑफ थ्री. ऑल दीज रेडिकल्स आर कॉल्ड सिमिलर रेडिकल्स. सिमिलर रेडिकल्स, सिमिलर रेडिकल्स का डेफिनेशन अगर पूछा तो क्या होगा? सम रैशनल नंबर मल्टीप्लायर्स ऑफ द सेम इरेशनल, सॉरी ऑफ द सेम रेडिकल. Some rational number multiple of the same radicals are called similar sets or similar radicals. For example, एक radical ले लीजिए, fourth root of five. इसको आप कोई भी rational number से multiply कर लीजिए. Rational number two times fourth root of five, 2.5 times fourth root of five, 3/2 times fourth root of five. So all these are some rational number multiples of the same set. So all these are called what? Similar radicals. So similar radicals ka matlab kya hai? Rational number multiples of the same radical are called similar sets. And only similar sets can be added or subtracted from each other. इसका मतलब है, अगर मान लीजिए आपके पास फोर्थ रूट ऑफ फाइव है, 3/2 टाइम्स फोर्थ रूट ऑफ फाइव, बोथ ऑफ दिस आर सिमिलर रेडिकल्स. क्यों? क्योंकि दिस इज अ रेडिकल. व्हाट इज द रैशनल फैक्टर फॉर दिस रेडिकल? वन इज द रेडिकल फैक्टर. अगर कुछ फैक्टर नहीं है आगे, इसका मतलब वो रेडिकल रैशनल फैक्टर क्या है? वन है. व्हाट इज द रेडिकल? फोर्थ रूट ऑफ फाइव. एंड इस नंबर में what is the radical? Fourth root of 5. What is the rational factor? 3/2. अब मान लीजिए दोनों को add करना है, simply आप क्या कर सकते हैं, fourth root of 5 common ले लीजिए. Fourth root of 5 common लिया तो बचेगा क्या? 1 और 3/2. So simply 1 + 3/2 हो जाएगा. That is nothing but fourth root of 5 times कितना? 5/2. So that is equal to 5/2 times fourth root of 5. So, ये समझ में आ रहे? So, याद रख लीजिए, only similar sets or similar radicals can be added or subtracted from each other. And similar radicals का मतलब क्या है? Rational number multiples of the same radical are called similar sets or similar radicals. अगर minus करना है तो minus भी कर सकते हैं. Fourth root of 5 common लिया तो आपको 1 - 3/2 आएगा. That is equal to -1/2 times fourth root of 5. See, clear hai? So using the concept of similar radicals or similar sets, we have understood how to add or subtract radicals from one another. Clear hai? Ab hum aur kuch terms aur kuch terminology seekhenge. That is the terms pure set and mixed set. There are two more terms which you need to understand. One is pure set and mixed set. Okay. So ab hum dekhenge pure set and mixed set ka matlab kya hai. So first dekhiye. So let us look at some sets. Maan lijiye square root of 80 le lijiye. Square root of 80. So this is called a set in its pure form. The sets whose rational factor is 1 is called a pure set. Samjhe? A radical whose rational factor is 1 is called a pure set. Samjhe? So this is a radical which I have written in
प्योर फॉर्म, बट इसी रेडिकल को आप अलग अलग तरीके से लिख सकते हैं। समझ रहे कैसे? मान लीजिए मैं पूछ रहा हूं दिस रूट 80 एंड रूट 5, रूट 80 एंड रूट 5 आर दीज टू सिमिलर, आर दीज टू रेडिकल्स सिमिलर। मान लीजिए ये मेरा क्वेश्चन है, ये दोनों रेडिकल सिमिलर है क्या? नहीं। ऑन द फेस दीज टू डजंट लुक सिमिलर, क्योंकि एक रूट के अंदर 5 है, दूसरा रूट के अंदर 80 है, ये दोनों सिमिलर नहीं दिख रहे हैं, बट एक्चुअली दीज टू आर सिमिलर। क्यों? देखिए, क्योंकि रूट 80 कैन बी फर्दर सिंप्लीफाइड। फॉर एग्जाम्पल रूट 80 को आप 80 का प्राइम फैक्टराइजेशन कर लीजिए, 2 जर 40, 2 जर 20, 2 10 जर, 2 5 जर, सो 2 स्क्वायर इंटू 2 स्क्वायर इंटू 5 लिख सकते हैं। नाउ बाय लॉस ऑफ एक्सपोनेंट्स स्क्वायर रूट ऑफ ए बी कैन बी रिटन एज स्क्वायर रूट ऑफ ए इंटू स्क्वायर रूट ऑफ बी, लिख सकते हैं ना। सो मैं क्या करता हूं, ये दोनों को अलग करता हूं। सो दिस कैन बी रिटन एज स्क्वायर रूट ऑफ 2 स्क्वायर इंटू स्क्वायर रूट ऑफ 2 स्क्वायर इंटू 5। सो व्हाट इज स्क्वायर रूट ऑफ 2 स्क्वायर? 2 स्क्वायर का स्क्वायर रूट क्या है? स्क्वायर रूट ऑफ 4 विच इज 2। सो इसको मैं 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ 5 इंटू 4 20 लिख सकता हूं। सो रूट 80 कैन बी रिटन एज 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ 20। समझ में आ रहे? अब यहां रूट 80 में व्हाट इज द रैशनल फैक्टर? 1। नाउ द सेम नंबर हैज बीन एक्सप्रेस्ड इन अनदर फॉर्म वेयर द रैशनल फैक्टर इज 2 एंड द रेडिकल इज स्क्वायर रूट ऑफ 20। और इसको और आगे जा सकते हैं, अगर और आगे गया तो 2 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ 20 को 2 स्क्वायर इंटू 5 वापस लिख लेता हूं। अब ये दो अलग अलग फैक्टर्स हैं, सो दिस कैन बी रिटन एज 2 इंटू स्क्वायर रूट ऑफ 2 स्क्वायर इंटू स्क्वायर रूट ऑफ 5। अगेन स्क्वायर रूट ऑफ 2 स्क्वायर इज 2, एक 2 तो बाहर है, 2 इंटू 2 इज 4 टाइम्स स्क्वायर रूट ऑफ 5। सो नाउ इसका मतलब है, व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? रूट 80 can be expressed as 2 root 20 or this can also be expressed as 4 root 5. So this is called pure form. Pure form ka matlab hai, if the rational factor is 1, that is called pure form. And if the rational factor is anything other than 1, these are called mixed third forms. क्या है? प्योर फॉर्म एंड मिक्सड फॉर्म। एक इरेशनल और रेडिकल का अलग अलग मिक्सड फॉर्म्स हो सकते हैं। समझ रहे? अलग अलग मिक्सड फॉर्म्स हो सकते हैं, बट दिस इज कॉल्ड द सिंपलेस्ट मिक्सड फॉर्म। दिस इज कॉल्ड द सिंपलेस्ट फॉर्म। सिंपलेस्ट फॉर्म का मतलब है अगर जो बचा हुआ रेडिकल है उससे और रैशनल फैक्टर्स हम निकाल नहीं पा रहे तो सच फॉर्म इज कॉल्ड द मिक्सड सर्ड इन इट्स सिंपलेस्ट फॉर्म। दिस इज ऑल्सो मिक्सड सर्ड फॉर्म, दिस इज ऑल्सो मिक्सड सर्ड फॉर्म। बट अगर क्वेश्चन पूछते हैं राइट द मिक्सड सर्ड इन इट्स सिंपलेस्ट फॉर्म, तब आपको क्या करना है? जितना आप बाहर कर सकते हैं रैशनल फैक्टर्स, वो सारा रैशनल फैक्टर्स आपको बाहर करना पड़ेगा। समझ आ रहे? सो आप एक एक स्टेप में कर सकते हैं, स्टेप वाइज कर सकते हैं, और एक ही बार में आप कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो व्हाट इज प्योर फॉर्म? द प्योर फॉर्म इज ए रेडिकल हुज रैशनल फैक्टर इज 1। मिक्सड फॉर्म मींस ए रैशनल फैक्टर अदर देन 1। इफ ए रेडिकल हैज ए रैशनल फैक्टर अदर देन 1, सच फॉर्म्स आर कॉल्ड मिक्सड फॉर्म्स। ओके, बट एक्चुअली प्योर सर्ड का मतलब है रूट 80 इज नॉट ए प्योर सर्ड। अगर एग्जैक्ट टर्मिनोलॉजी आप देखना है तो दिस इज नॉट ए प्योर सर्ड। प्योर सर्ड का मतलब है ए सर्ड विच डजेंट हैव एनी रैशनल फैक्टर्स अदर देन 1 इज कॉल्ड ए प्योर सर्ड। फॉर एग्जाम्पल रूट 5 जो है, दिस इज ए प्योर सर्ड।
जो आप जिससे आप रैशनल फैक्टर्स बाहर नहीं निकाल सकते हैं, सच सर्ड्स आर कॉल्ड प्योर सर्ड्स, दैट इज अ टर्मिनोलॉजी. बट आप एक सर्ड को प्योर फॉर्म में लिखना है. प्योर फॉर्म में लिखने का मतलब है जो भी नंबर है वो सब कुछ रेडिकल के अंदर भेज दीजिए. ओके, इस रेडिकल विच डज नॉट हैव एनी रैशनल फैक्टर्स, दैट फॉर्म इज कॉल्ड ए सर्ड इन इट्स प्योर फॉर्म. और अगर रैशनल फैक्टर्स एक्स्ट्रा है, दैट इज ए सर्ड इन इट्स मिक्सड फॉर्म. अगर आप जो भी रैशनल फैक्टर्स पॉसिबल है वो सारा आप बाहर निकाल देते हैं, दैट फॉर्म इज कॉल्ड द मिक्सड फॉर्म इन इट्स सिंपलेस्ट फॉर्म. टर्मिनोलॉजी समझ में आ रहे हैं? सो दिस इज हाउ द टर्म्स वर्क. ओके, सो अगर इसका मतलब है इफ यू हैव ए रैशनल नंबर फोर रूट एंड इरैशनल नंबर फोर रूट फाइव और ए मिक्सड सर्ड फोर रूट फाइव, दिस फोर इज कॉल्ड द रैशनल फैक्टर, दिस इज कॉल्ड द रेडिकल और रेडिकल फैक्टर, रैशनल फैक्टर रेडिकल फैक्टर. ओके, नाउ व्हेन यू लुक एट एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन ओनली सिमिलर सर्ड्स कैन बी एडेड और सब्ट्रैक्टेड. सो अब आप देख सकते हैं रूट 80 इज 4 रूट 5 इज सिमिलर टू रूट 5, इज सिमिलर टू रूट 5. सो कैन रूट 80 एंड रूट 5 बी एडेड और सब्ट्रैक्टेड? द आंसर इज यस. सो आर दीज टू रेडिकल सिमिलर? द आंसर इज यस. समझ आ रहे? सो रूट 80 एंड रूट 5 आर सिमिलर सर्ड्स एंड दे कैन बी एडेड. सो एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन के बारे में आप देख चुके हैं. एक और एग्जाम्पल करके विल गो फॉरवर्ड. फॉर एग्जाम्पल यू हैव ए सर्ड रूट 2 प्लस रूट 3. इज दिस ए सर्ड? यस, दिस इज ऑल्सो ए सर्ड, बट ये सिंपल सर्ड नहीं है. देखिए बहुत अलग अलग तरीके का नाम है. दिस इज नॉट ए सिंपल सर्ड, दिस इज कॉल्ड ए बाइनोमियल सर्ड. अगर एक सर्ड में एक से ज्यादा टर्म्स है उसको हम बाइनोमियल सर्ड बोलते हैं. ओके, अगर मान लीजिए 2 माइनस 2 रूट 3 प्लस रूट 2, दिस इज कॉल्ड ए ट्राइनोमियल सर्ड. क्या है? ट्राइनोमियल सर्ड. अगर सिंगल टर्म है इसको हम मोनोमियल सर्ड बोलते हैं, इज कॉल्ड ए मोनोमियल सर्ड. सो सर्ड्स कैन बी मोनोमियल्स, बाइनोमियल्स, ट्राइनोमियल्स और मल्टीनोमियल्स, और ज्यादा है तो उसको हम मल्टीनोमियल्स बोल सकते हैं. सो दिस इज ए बाइनोमियल सर्ड, दिस इज ए ट्राइनोमियल सर्ड. मान लीजिए इफ यू हैव टू एड दीज टू, इफ यू हैव टू एड दीज टू. ओके, सो आपका एडिशन का सिंप्लीफिकेशन क्या होगा? देखिए, सो यहां 2 है, 2 कैनॉट बी added to any of the radicals because 2 is a rational number, so 2 अलग सा आ जाएगा. इसके बाद देखिए, so यहां root 2 है, यहां root 2 है, so root 2 और root 3 आपस में मैं add नहीं कर सकता हूं because they are not similar, right? So root 2 can be added to root 2, so root 2 और root 2 add किया तो आपको 2 root 2 आ जाएगा. and यहां एक plus root 3 है, यहां minus 2 root 3 है, root 3 minus 2 root 3 will become minus root 3. So this will be the answer to, so root 2 plus root 3 plus अगर किया तो. अगर minus करना है, क्या है? Root 2 plus root 3, root 2 plus root 3 minus of 2 minus 2 root 3 plus root 2, if this is the question. आपको bracket और minus का combination क्या होते वो तो पता है, because bracket means of, bracket means off. Okay, so that is equal to, so root 2 plus root 3 minus of 2 is minus of 2, minus of minus 2 root 3, minus of minus will become plus, so minus of minus 2 root 3 is plus 2 root 3, right? Minus of root 2. Ab dhyan se dekhiye, root 2 minus root 2 gets cancelled, so that will be equal to, dekhiye, root 3 plus 2 root 3 which is 3 root 3 माइनस टू, थ्री रूट थ्री माइनस टू. इसी को आप ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, माइनस टू प्लस थ्री रूट थ्री, दिस इज ऑल्सो सेम. सो ऑर्डर डजेंट मैटर, रूट टू प्लस रूट थ्री सेम एज रूट थ्री प्लस रूट टू, टू माइनस टू रूट थ्री प्लस रूट टू सेम एज टू प्लस रूट टू माइनस टू रूट थ्री.
क्योंकि एडिशन ऑन रियल नंबर्स इज कम्यूटेटिव, एडिशन ऑन रियल नंबर्स इज कम्यूटेटिव, आप ऑर्डर चेंज कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है. ओके, सो यू अंडरस्टैंड हाउ टू डू एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन ऑफ सर्ट्स, डिफरेंट सर्ट्स कंटेनिंग डिफरेंट नंबर ऑफ टर्म्स, मोनोमियल्स, बाइनोमियल्स, ट्राइनोमियल्स एंड मल्टीनोमियल्स. ओके, सो नेक्स्ट हम क्या करेंगे? सो एडिशन एंड सब्ट्रैक्शन तो समझ में आ गया, इसके बाद हम मल्टीप्लीकेशन में जाएंगे, मल्टीप्लीकेशन एंड डिविजन.